السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمده ونصلی علی رسوله الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. سبق نمبر 238 آیت نمبر 123 سے 182 تک, لیسن نمبر 238 آیت 123 سے 182. وَإِنَّ إِلْيَاسَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ. وَإِنَّ اور بے شک, إِلْيَاسَ إِلْيَاس علیہ السلام, لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ البتہ رسولوں میں سے ہیں. اِنَّ کا لفظ تاکید کے لیے آتا ہے. کسی بات کی تاکید کب کی جاتی ہے, کسی بات کو زوردار انداز میں کب بیان کیا جاتا ہے؟ نمبر ایک, جب وہ اہم ہو. نمبر دو, اگر مخاطب کو شک ہو تو اس کا شک دور کرنے کے لیے. نمبر تین, اگر مخاطب تو بولنے والا ہوتا ہے نا, مخاطب منکر ہو یعنی اس بات کا انکاری ہو تو یقین دہانی کے لیے, اور اوورال طمانینت قلب کے لیے کہ سننے والے اس بات کو اطمینان سے سنیں, پورے یقین سے سنیں, کیونکہ شک بے چینی پیدا کرتا ہے اور یقین جو ہے وہ اطمینان قلب کا سبب ہوتا ہے. الیاس علیہ السلام کا ذکر یہاں آ رہا ہے اور اس سے پہلے انہ کا استعمال ہے. الیاس علیہ السلام ان پیغمبروں میں سے ہیں جن کا ذکر قرآن پاک میں دو بار آیا, ایک یہاں پر اور ایک دوسرے سورۃ الانعام کی آیت نمبر 85 میں. دوسرے الہامی کتب میں ان کو ایلیاہ کہا گیا ہے. مفسرین کا کہنا یہ ہے کہ یہ ہارون علیہ السلام کی اولاد میں سے ہیں, لیکن قرآن اور سنت سے اس پر کوئی دلیل ہمیں نہیں ملتی کہ واقعی وہ ہارون علیہ السلام کی اولاد میں سے ہیں. بہرحال یہ بات معلوم ہے کہ وہ بنی اسرائیل کی طرف بھیجے گئے, اور ان کا زمانہ 9ویں صدی قبل مسیح ہے, یعنی عیسیٰ علیہ السلام کے آنے سے تقریباً 900 سال پہلے. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام نے بنی اسرائیل کو جب سمندر پار کرایا اور پھر صحرا میں لے گئے, اور پھر وہاں سے یوشع بن نون کی قیادت میں بعد میں یہ لوگ فلسطین میں داخل ہوئے, اور وہاں داؤد علیہ السلام کے زمانے میں ان کی مضبوط سلطنت قائم ہوئی, اور یہ بنی اسرائیل کے عروج کا دور تھا. اس کے بعد سلیمان علیہ السلام آئے, اور اسی طرح دینی اور دنیاوی اعتبار سے بنی اسرائیل نے ترقی کی. پھر سلیمان علیہ السلام کی اولاد میں سے ان کا ایک بیٹا بنی اسرائیل کا حاکم ہوا, لیکن وہ ان کے حالات پر پورا کنٹرول نہ رکھ سکا, اور یہ ریاست دو حصوں میں تقسیم ہو گئی, اور ان کے اندر سیاسی انتشار کے علاوہ دینی بگاڑ بھی بہت پیدا ہوا, حتیٰ کہ دیگر قوموں کے اثرات ان پر پڑنے لگے, جن میں سے خاص طور پر مشرق قوموں کے اثرات. فلسطین کے قریب لبنان کا علاقہ ہے, اور لبنان میں اس وقت فنیقی قوم تھی جو کہ مشرق قوم تھی, تو ان کا ایک بہت بڑا بت تھا جس کو وہ پوچھتے تھے بال. ہوا یہ کہ بنی اسرائیل کا جو بادشاہ تھا اس نے اس قوم کے بادشاہ کی بیٹی سے شادی کر لی. اب شہزادی کا اثر و رسوخ اتنا ہوا ان کی اپنی مملکت پر کہ وہ جو پیغمبروں کی اولاد تھے اور اس وقت کے مسلمان تھے, وہ باقاعدہ ایک بت بال کو پوجنے لگے. کہتے ہیں کہ یہ ایک نر دیوتا تھا جس کی بیوی کا نام استارات بھی ملتا ہے تاریخی کتابوں میں. بہرحال سونے کا بنا ہوا تھا, اور باقاعدہ اس کی پوجا کی جانے لگی. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ان کی طرف الیاس علیہ السلام کو رسول بنا کر بھیجا, اور انہوں نے ان کو آ کر ایک اللہ کی عبادت کی طرف بلایا. کچھ لوگ مان گئے, لیکن بہت سے لوگ ان کے مخالف ہو گئے, اور بالآخر ان کے قتل کا مطالبہ کیا جانے لگا. تو اس پس منظر میں ان آیات کو دیکھیے. وَإِنَّ إِلْيَاسَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ, اور بے شک الیاس رسولوں میں سے تھے علیہ السلام. اذ قال لقومه, جب اس نے کہا اپنی قوم سے, اپنی قوم سے مراد یہاں بنی اسرائیل ہیں, کیا کہا؟ الا تتقون, کیا تم ڈرتے نہیں ہو؟ انہیں آخرت کے عذاب سے بچنے پر ابھارا. یعنی الا حرف تنبیہ بھی ہے نا, ایک طرح سے تنبیہ کی کہ تمہیں ڈر نہیں لگتا, تم ڈرتے نہیں ہو. کس سے؟ آگ سے, جہنم سے. اتدعون بعلا, کیا تم پکارتے ہو بال کو؟
وَتَذَرُونَ اور تم چھوڑ دیتے ہو احسن الخالقین احسن الخالقین کو احسن الخالقین کو چھوڑ کر تم بال کے پجاری بن گئے ہو تمہیں کیا ہو گیا ہے. اور یہاں پر لفظ تعبدون کی بجائے تدعون آیا ہے. تدعون کا لفظ جو ہے یہ دعا سے ہے. دعا کس کو کہتے ہیں؟ پکارنے کو. اور خاص طور پر انسان اللہ کو کب پکارتا؟ مشکل وقت میں. تو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اس وقت کے مسلمان اللہ کو چھوڑ کر دوسری قوموں کے زیر اثر یا ان کے نظریات سے متاثر ہو کر ان کی دیکھا دیکھی اس بت کے سامنے یعنی بال کے سامنے جا کر اپنی حاجتیں رکھنے لگے. دعا کا مطلب ہوتا ہے نا کچھ مانگنا، پکارنا، سوال کرنا. یعنی ضروری نہیں کہ اس میں رکوع اور سجدہ اور نماز ہی ہو. اور پھر عام طور پر ہوتا یہ ہے کہ جب بتوں کو پکارا جاتا ہے تو ان کے نام کی نظر و نیاز بھی دی جاتی ہے، صدقہ خیرات بھی ان کے آگے جا کے رکھا جاتا ہے. تو یہ سارا عمل کیا بن جاتا ہے پھر؟ عبادت. اتدعون بالن، کیا تم بال کو پکارتے ہو؟ بال کے سامنے جا کر اپنی حاجتیں رکھتے ہو، بال کی عبادت کرتے ہو. اور دعا اور عبادت کا چولی دامن کا ساتھ ہے، بلکہ دعا جو ہے وہ تمام عبادات کا خلاصہ بنتا ہے. سورۃ غافر آیت 60 میں آتا ہے وَقَالَ رَبُّكُمُ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ إِنَّ الَّذِينَ يَسْتَكْبِرُونَ عَنْ عِبَادَتِي سَيَدْخُلُونَ جَهَنَّمَ دَاخِرِينَ. تمہارا رب کہتا ہے کہ مجھے پکارو، میں تمہاری پکار کا جواب دوں گا. بے شک وہ لوگ جو میری عبادت سے تکبر کرتے ہیں. یہاں عبادت کس کو کہا جا رہا ہے؟ دعا کو، رب کو پکارنے کو. سیدخلون جہنم داخرین، وہ جہنم میں ذلیل و خوار ہو کے داخل ہوں گے. وتذرون احسن الخالقین، اور تم چھوڑ دیتے ہو. تذرو کس سے ہے؟ وذر یذر سے. اور تم چھوڑ دیتے ہو یعنی بے پرواہی برتتے ہو. کس سے؟ احسن الخالقین، احسن الخالقین سے. اور وہ کون ہے؟ اللہ. یہاں خالقین کا لفظ جمع استعمال ہوا، جو خالق کی جمع ہے. اب اللہ بھی خالق ہے اور مخلوق میں سے بھی بہت سے خالق بنے ہوئے ہیں، کریئٹر بنے ہوئے ہیں کریئٹیویٹی کے نام پر. تو وہ خالق کیسے ہیں اور وہ خالق کیسا ہے؟ فرق کیا ہے؟ کیا اللہ کے سوا کسی اور کو خالق کہا جا سکتا ہے؟ خالق تو ہو سکتا ہے، آپ کچھ کریئٹ نہیں کرتے. فرق کیا ہے؟ فرق یہ ہے کہ مخلوق کو تخلیق کے لیے مادے کی ضرورت ہوتی ہے، اس کو کوئی چیز چاہیے ہوتی ہے جس سے وہ آگے کچھ بنائے. مثلا برتن بنانے کے لیے اس کو کیا چاہیے؟ کلے چاہیے، یا تانبا پیتل لوہا کچھ چاہیے. اس کے بغیر وہ کیا بنائے گا؟ اسے بلڈنگ بنانا ہے، کچھ چاہیے نا، محتاج ہے یا نہیں؟ کوئی بھی تخلیق کا کام آپ دیکھیں جو انسان کرتے ہیں، چھوٹی سے چھوٹی چیز، یعنی ایک پینسل، ایک کاغذ، ایک کاپی، ایک میز، ایک کتاب، ان سب چیزوں کے لیے کیا چاہیے آپ کو؟ کسی کے لیے لوہا چاہیے، کسی کے لیے لکڑی چاہیے، کسی کے لیے کاغذ چاہیے، درخت چاہیے. اس کے بغیر تو انسان نہیں کچھ بنا سکتا. تو انسان جب خالق بنتا ہے یا اللہ کے سوا کوئی اور خالق بنتا ہے تو وہ مادے کا محتاج ہوتا ہے. مادہ از میٹر، وہ مادہ کا محتاج ہوتا ہے، ڈیپینڈنٹ ہوتا ہے، جبکہ اللہ کسی چیز کا محتاج نہیں ہوتا. اس کی خلق کیسی خلق ہے؟ عدم سے وجود میں لانا، کچھ بھی نہ ہو تو بھی وہ بنا سکتا ہے. وہ ہر چیز کا خالق ہے، اوریجن کا بھی اور ہر ایک چیز کا. تو اس لیے کہا یہ جا رہا ہے کہ جن کو تم خالق مانتے ہو، عام طور پہ یہ ہوتا ہے نا کہ اللہ کی تخلیق تو ہمیں بھولی بھی ہوتی ہے کہ اس نے کیا بنایا، کیونکہ ہر وقت ہمیں لوگوں کی بنائی ہوئی چیزیں نظر آتی ہیں. مصنوعی چیزیں ہمارے دل پہ زیادہ چھائی رہتی ہیں، ہم ان سے زیادہ فیسینیٹ ہوتے ہیں. جتنی بھی ڈیکوریشن کی چیزیں ہیں یا ضرورت کی چیزیں ہیں یا کوئی آلات ہیں جن سے ہم کام لیتے ہیں، تو ہمارے سامنے وہ زیادہ اہم ہوتی ہیں. اور ہم عام طور پر ان کے بنانے والوں کو، مثلا ٹیلی فون کے بنانے والے کو، اس مائک کے بنانے والے کو، اس قلم کے بنانے والے کو زیادہ امپورٹنس دینے لگتے ہیں، کیونکہ یہ سامنے ہوتی ہے نا چیزیں، نظر آتی ہیں، چھو سکتے ہیں، مروب ہوتے ہیں، جبکہ یہ ان کا ذاتی کمال نہیں ہے. انہوں نے اللہ ہی کی رکھی ہوئی چیزوں کو باہم اللہ کی دی ہوئی عقل سے جوڑ لیا.
तो यहाँ पर यही कहा जा रहा है, अतदून बालन व तदरून, और तुम छोड़ देते हो, इग्नोर कर देते हो, भुला देते हो, अहसन अल खालिकीन, खालिकीन में से सबसे अहसन को जो असल खालिक है, तो ये तुम कैसा फैसला करते हो, ये तुम क्या करते हो, अपने अमल को सोचो तो सही। तुम्हें बंदों की बनाई चीजें तो नजर आती हैं, अल्लाह ने जो कुछ तखलीक किया वो नहीं दिखता, जिससे आगे तुम मजीद कुछ बनाते हो और तुम फिर उसको भूल ही जाते हो, उसको छोड़ ही देते हो। और छोड़ने से मुराद क्या है, उसको भूल जाना, उससे दुआ करना, उसकी इबादत करना, उसकी तरफ मुतवज्जे होना, उसको अपनी जिंदगी में एक खास मकाम देना, उसको अहमियत देना। वतज़रून अहसन अल-खालिकीन, और फिर कौन है वो अहसन अल-खालिकीन, अल्लाह, यानी तज़रून अल्लाह था असल में, रब्बकुम, जो रब है तुम्हारा, और रब के लिए तीन लफ्ज कौन से, खालिक, मालिक और मुदब्बिर, व रब आबाएकुम, और तुम्हारे आबाओ अजदाद का रब, अल अव्वलीन, पहले यानी साबिकीन, अव्वलीन किसकी जमा है, अव्वल की, फकज़्ज़बूहु, तो उन सब ने झुटला दिया उसको, किसको, इलियास अलैहिस्सलाम को, फइन्नहुम, तो बेशक वो, अब यहाँ फा जो है ये सबबिया है, यानी सबब के लिए आई, तो इस सबब से उनका हाल क्या होगा, लमुहदरून, अलबत्ता हाजिर किए जाने वाले हैं। महदर क्या है, फाइल है, मफूल है, मफूल महदर, जिसको हाजिर किया जाए, पकड़ के लाया जाए, धर लिया जाए, वो सब धर लिए जाने वाले हैं, कहाँ, आखिरत में, कयामत के दिन, आग में, अल्लाह के सामने, और उसके बाद फिर आग में धर लिए जाएंगे। दलील क्या है, सूरत यासीन 32 में आता है, वह इन कुल्लम्मा जमी लदैना मुहदरून, तो एक तो अल्लाह के हुजूर सबको हाजिर किया जाएगा, और दूसरे सूरत मरियम 68 में आता है, तुम लनुहदिरन्नहुम हौल जहन्नम जिसिया, फिर हम उन सबको हाजिर कर लेंगे जहन्नम के गिर घुटनों के बल, और घुटनों के बल के बाद फिर वो अपनी असल मंजिल पे पहुंच जाएंगे, जहां से फिर वो कभी निकल ना सकेंगे। इल्ला इबादल्लाहिल मुखलसीन, मगर अल्लाह के बंदे चुने हुए, जिन्हें अल्लाह ने चुन लिया, यानी बचा लिया उस जहन्नम से, किसकी वजह से, उनकी तौहीद की वजह से, ईमान की वजह से। व तरकना अलैहि फिल आखिरीन, और बाकी रखा हमने उस पर अच्छी तारीफ को आखिरीन में, पिछलों में, गोया जो मुखलस हो, मोमिन हो, मुहसिन हो, उसको उसकी मौत के बाद भी उसके एहसान और इखलास का बदला मिलता रहता है, दुनिया में भी और आखिरत में भी। यानी इखलास ऐसी चीज है, अल्लाह को इतनी पसंद है, एहसान इतनी बेहतरीन चीज है, कि जिसकी बिना पर अल्लाह ताला उस बंदे के साथ भी एहसान का मामला करता है, उसको उसके हक से बढ़कर देता है। मसलन एक बंदा अगर 100 साल जिया है और उसने 100 साल अच्छे काम किए, लेकिन उसका जिक्र 1000 साल होता रहता है, तो ये एहसान नहीं, उसने तो 100 साल काम किया और उसको बदला मिल रहा है 1000 साल। जैसे इमाम बुखारी है मसलन, तो उनकी जिंदगी तो 100 साल भी नहीं थी, लेकिन उन्होंने जितना भी वक्त काम किया सो किया, चले गए, और उनको फौत हुए भी 1200 साल होने को हैं, तब आप देखिए कि उनकी जिंदगी तो महदूद थी, लेकिन मिलने वाला जो अजर है वो लामहदूद हो जाता है, आखिरत के अलावा दुनिया में भी। तो ये दुनिया और ये वक्त और ये जिंदगी जो हमारे पास है, ये एक इतना सुनहरा मौका है, इतना गोल्डन चांस है, कि जिसमें इंसान हर चीज से बेनियाज होकर, हर चीज को सेकेंडरी करके, अल्लाह की जात को अहमियत देके अपने हर अमल को उसके लिए खालिस कर ले। और फिर जरूरी नहीं होता कोई बहुत बड़ा अमल, छोटा सा अमल भी हो, थोड़ा सा भी हो, लेकिन सिर्फ उसके लिए खालिस, सिर्फ उसके लिए हो, कोई दूसरी गरज उसमें शामिल ना हो, तो उसकी बरकत दुनिया में भी इंसान को नजर आती है और अल्लाह ताला आखिरत में भी उसका अजर महफूज कर देते हैं। इसीलिए आप देखिए कि ये जुमला बार बार दोहराया जा रहा है हर एक के अंजाम के साथ, वह तरक ना अलैहि फिल आखिरीन, सलाम अला इल्यासीन, सलाम हो इल्यासीन पर।
अब पहले इलियास कहा, यहाँ इलियासीन कहा, इसकी दो वजूहात है। एक तो ये कहा जाता है कि ये इलियास ही का दूसरा प्रोनंसिएशन है इलियासीन, जैसे तूर सीना को क्या कहा जाता है, तूर सीनीन, यानी एक दूसरे डायलेक्ट में या दूसरी बोली में उसी लफ्ज का दूसरा प्रोनंसिएशन। और बास कहते हैं कि नहीं, ये असल में उनके अलावा उनके फॉलोअर्स के लिए भी आया है, निस्बत के लिए है, जैसे इलियास से इलियासी, एक इलियासी मस्जिद भी है, नाम सुना किसी ने, कहाँ है, एबटाबाद में है जी, तो उसकी निस्बत किसकी तरफ है, इलियास की तरफ। मालूम नहीं वो कौन इलियास था, बहरहाल इलियास से निस्बत क्या है, इलियासी, और उसकी जमा क्या है, इलियासीन है? तो ये वो मोमिनीन हैं जिन्होंने इलियास अलैहिस्सलाम का इत्तबा किया, उनकी पैरवी की, तो अल्लाह ताला ने इनको भी इनाम याफ्ता लोगों में शामिल कर लिया और इन पर भी सलाम भेजा, इल्ला इबादल्लाहिल मुखलसीन, इलियासीन। इन्ना कज़ालिक नज़िल मुहसिनीन, बेशक हम इसी तरह, हम बदला देते हैं मुहसिनीन को, सब नेकोकारों को, सब एहसान करने वालों को। इन्नहु मिन इबादिनल मुमिनीन, बेशक वो हमारे मोमिन बंदों में से था। वह इन लूत लमिनल मुरसलीन, और बेशक लूत अलैहिस्सलाम भी रसूलों में से थे। इज़ नज़ैनाहु, जब निजात दी हमने उसको, बचा लिया था हमने उसको, वह अहलहू, और उसके घर वालों को, अजमाइन, सब के सब को, इल्ला अजूजन, मगर वो बुढ़िया, अजूज आजिज होने से, क्योंकि जब उम्र ज्यादा हो जाती है तो इंसान बहुत से काम करने से आजिज हो जाता है। फिल गाबिरीन, पीछे रहने वालों में से थी। तफसीलात चुके पीछे गुजर चुकी हैं इसलिए दोबारा नहीं दोहराऊंगी। ثم دمرنا الآخرين, फिर उखाड़ मारा हमने दूसरों को, तबाह कर दिया हमने उनको जो उनके अलावा थे। دمر يدمر تدمير, तबाही के लिए आता है, और इनकी बस्ती को जड़ों से उखेड़कर ऊपर ले जाकर वापस फेंका गया था। وإنكم, और बेशक तुम, अहल मक्का की तरफ इशारा है, और अहल मक्का तुम, यकीनन तुम, लतमुर्रूना, अलबत्ता तुम गुजरते रहते हो, मर्र यमुर्र मुरूर, अलैहिम, उन पर, किन पर, कौम लूत पर, यानी कौम लूत के आसार पर, मुसबिहीन, सुबह करने वाले, यानी सुबह के वक्त, और सुबह से मुराद यहां दिन है, वह बिल्लैल, और रात के वक्त, यानी अपने असफार में जो तुम शाम की तरफ तिजारती सफर करते हो, उन सफरों में तुम इन बस्तियों के पास से गुजरते हो, दिन को भी गुजरते हो, रात को भी गुजरते हो, यानी मुसलसल तुम्हारा इस रूट पर आना जाना लगा रहता है। और अलैहिम से मुराद उनके ऊपर से मुराद ये नहीं कि उनके जिस्मों के ऊपर से या उस इलाके के ऊपर से, मुराद करीब से, क्योंकि तो आपको मालूम है ना कि जो बहर मैयत है वो बस्तियां तो उसमें डूब गई थी, पानी में चली गई थी, तो अब पानी के ऊपर से तो नहीं गुजरते थे, वो कश्तियों पर बैठ के तो नहीं गुजरते थे, तो मुराद क्या है, पास से गुजरते थे, वो इलाका तुम्हें नजर आता है जिस पे तबाही हुई। वो इन्नकुम लतमुर्रूना अलैहिम मुसबिहीन व बिललैली अफला ताकिलून, क्या फिर तुम अकल से काम न लोगे, क्या काम अकल से, क्या काम गौर व फिक्र कि इस बस्ती के साथ या इस बस्ती वालों के साथ ऐसा क्यों हुआ, उनका क्या कसूर था, उनकी क्या नाफरमानी, क्या गलती थी, वो इस अंजाम को क्यों पहुंचे, और कहीं ऐसा तो नहीं कि हम भी वही कुछ कर रहे हो जो उन्होंने किया, और तुम्हारी अकल नहीं बताती कि फिर तुम्हारा अंजाम भी वही हो सकता है जो उनका हुआ। अफला ताकिलून, तुम्हारी अकल तुम्हें नतीजे तक नहीं पहुंचाती, चूंकि इलियास अलैहिस्सलाम का जिक्र कुरान पाक में दो ही बार आता है, तो अगर उस वाक्य के एतबार से कोई बात आप कहना चाहें कि उस कौम में जो कि मुसलमान कौम थी क्या खराबी पैदा हुई, और फिर उनके पास पैगंबर भेजे गए और उन्होंने आकर उनको क्या सिखाया, और उन खराबियों की वजूहात क्या थी, इसमें हमारे लिए क्या सबक है,
क्योंकि उनके वाकयात हमसे मिलते जुलते हैं। आज हम मुसलमान भी अल्लाह को मानने वाले बाज़ोकात बगैर किसी सोच के महज दूसरी कौमों की देखा देखी गैर अल्लाह की मदद मांगते रहते हैं। किस कदर शिर्क आम है और वहां भी पुकारा ही तो जाता है। असली खालिक को भूले हुए ना, और उसकी कुव्वत और उसकी ताकत और उसकी अजमत निगाहों से उजल। जी हाँ, जो चादरें चढ़ाई जाती हैं और जो, और फिर आप देखिए कि एक और चीज के हम भी ये समझते ना कि हमने ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ लिया है इसलिए अब हम कुछ भी कर ले हम मुसलमान भी हैं और हमें किसी इस्लाह की भी जरूरत नहीं और जन्नत हमारे लिए बिल्कुल पक्की हो चुकी है। यानी इन तमाम पैगम्बरों के हालात हमारे सामने क्यों रखे जा रहे हैं? ताकि हम अपने हालात का जायजा ले कि कहीं ऐसा तो नहीं कि वो चीजें हमारे अंदर भी पाई जाती हों। देखिये कि अकायद की इस्लाह हो या अखलाक की हो या अमाल की हो, उसके लिए बेहतरीन तरीका कुरान मजीद ही है। अगर इंसान वाकई हर तरह के तासुब को एक तरफ रख के हिदायत हासिल करना चाहे तो कोई शक नहीं कि किताब मुत्तकीन की हिदायत के लिए है। लेकिन अगर दिल में खुदा का खौफ ना हो, बचने का शौक ना हो, तो फिर पढ़ के भी हिदायत नहीं मिलती। आज भी आप देखें कि मुसलमानों के यहाँ ऐसी शादियां जो है वो आम होती चली जा रही हैं और उनको कोई मायूब नहीं समझते। और फिर जाहिर है कि जब रिश्ते उस्तवार होते हैं तो फिर बहुत सी चीजें एक दूसरे पर इन्फ्लुएंस भी करती हैं, अकायद भी। क्यों कहा गया है कि दीन ही की बुनियाद पर शादी करो? यानी औरत से चार चीजों की बुनियाद पर शादी की जाती है, तुम दीन वाली को इख्तियार करो। और इसमें मर्द से भी ज्यादा औरत के दीन की बात है। क्यों? क्योंकि वो नस्लों पर असरअंदाज होती है, वाजे में यार दे दिया गया है। इसी तरह कौम लूत का जिक्र भी जो बार बार आता है, उस कौम का जो अंजाम है और नतीजा है वो भी हमारे लिए आंखें खोलने वाला है, लेकिन इसके बावजूद हम उस पर तवज्जो नहीं करते। ओके, ये कोई इस इलाके को विजिट कर चुकी हैं जिसका यहाँ पर जिक्र आ रहा है, यानी कौम लूत जिस इलाके में बस्ती थी। कहते हैं कि खासतौर पर जो रात का जिक्र किया गया है उस दौर में, तो उस दौर में अगर आज भी कोई शख्स रात के वक्त उसके करीब से गुजरे तो ये हो नहीं सकता कि उसका शऊर न जागे, उसका एहसास न जागे कि यहाँ क्या हुआ था और क्यों हुआ था। अल्लाह ताला इंसान की नफ्सियात को जानते हुए उसको झंझोड़ रहे हैं कि तुम अब भी सबक सीखो। असल में ना समझे की बात है ना, क्योंकि शऊर तो ना जागा है ना जगाया गया है, सिर्फ आबाओ अजदाद की तकलीद है, जो दूसरों को करते देखा वही करना शुरू हो गए। तो इसलिए बहुत जरूरी है कि जो नेमत आपको मिली है किसी न किसी तरह इसे दूसरों तक पहुंचाया जाए, क्योंकि इसके बगैर तो हमारे पास और कोई तरीका नहीं है। इसी तरीके से हमें हिदायत मिली, इसी तरीके से लोगों का शऊर जगाया जा सकता है। वह इन यूनुस लमिन अल-मुरसलीन, और बेशक यूनुस अलैहिस्सलाम अलबत्ता रसूलों में से थे। यहां भी आप देख रहे हैं इन्ना हर्फ ताकीद है जो ताकीद के लिए आया है, फिर ला भी ताकीद के लिए है और ताकीद का मतलूब वही है जो पीछे गुजर चुका। और यूनुस, यूनुस अलैहिस्सलाम यूनुस बिन मत्ता हैं, ये भी बनी इसराइल में से थे, अहले नैनवा की तरफ भेजे गए। नैनवा जो है ये इराक का इलाका है जो मौजूदा मूसल है, उसमें ये नबी बना के भेजे गए थे। और इनका दौर 8वीं सदी कबल मसीह है, ईसा अलैहिस्सलाम से पहले आए हैं। और जिस वक्त ये रसूल बनाकर भेजे गए उस वक्त नैनवा पर आशूरियों का कब्जा था और उन्होंने 1,00,000 बनू इसराइल को कैदी बनाया हुआ था, तो उनकी हिदायत के लिए ये मबूस किए गए। वह इन यूनुस लमिन अल-मुरसलीन, यूनुस भी यकीनन रसूलों में से थे अलैहिस्सलाम। और यूनुस अलैहिस्सलाम ने आकर अपने लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाया, खबरदार किया, लेकिन लोग मानकर नहीं देते थे। जैसे हर पैगंबर को सताया गया, इनको भी बहुत सताया गया, और ये इस कदर सताए गए कि घबरा उठे। और इससे पहले कि कौम पर अजाब का फैसला आता अल्लाह की तरफ से, उनको खुद ही ये कहकर कि 3 दिन तुम्हारे लिए अब मोहलत है और तुम पर अजाब आ जाएगा और मैं तुमको छोड़ के जा रहा हूँ। और इस कदर शदीद गुस्से में थे, जिसका जिक्र कुरान मजीद में भी आता है सूरत अल-अंबिया आयत 87 में, वज़न्नून इज़्ज़हब मुगाज़िबन, और ज़न्नून यानी यूनुस अलैहिस्सलाम को कहा जाता है, और एक जगह साहिबुल हूत भी कहा गया इनको, मछली वाले। इज़्ज़हब मुगाज़िबन, जब वो गजबनाक होकर चले गए, किससे गजबनाक? अपनी कौम से। और उस गजब में ये भूल गए, फज़न्ना अल्लन नक़दिरा अलैही, वो समझे कि हम उन पर कुदरत नहीं रखते।
लेकिन इसका यह मतलब नहीं कि यूनुस अलैहि सलाम का मर्तबा कुछ कम हो गया, क्योंकि वो पलट आए थे और उन्होंने अल्लाह सुबहान तआला के सामने आजी से गिड़गिड़ाकर दुआ की थी। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खास तौर पर इनके बारे में कहा कि कोई ये ना कहे कि मैं यूनुस बिन मत्ता से बेहतर हूँ अलैहि सलाम। यानी अल्लाह ने उनको दोबारा उसी मकाम पे चुन लिया था उनकी तौबा के बाद और उनके आयत करीमा पढ़ने के बाद। बहरहाल पैगम्बर चूंकि इंसान भी होते हैं और बाज़ वक़्त ऐसा होता है कि आप किसी को समझाते रहते हैं प्यार से, नरमी से, मोहब्बत से, फिर एक दिन आता है कि आप गजबनाक हो जाते हैं, इट्स वेरी नेचुरल। और फिर आप वॉकआउट भी कर सकते हैं कि आज के बाद बिल्कुल नहीं सिखाऊंगी, आज के बाद कुछ नहीं बताएंगे आपको, आप रहें अपने ऊपर जो चाहें करें। तो कुछ ऐसी कैफियत नजर आती है कि जब वो बहुत घबरा उठे तो अपनी ड्यूटी छोड़कर चले गए। इज अबका इलल फुल्की, जब वो चले गए बगैर इजाजत। अबका का लफ्जी माना होता है गुलाम का अपने मालिक से भाग जाना, खुसूसन जब उसे मालिक की तरफ से कोई खतरा भी ना हो। तो ये जिम्मेदारी से फरार के लिए आता है, जिम्मेदारी छोड़ देना, बगैर इजाजत काम छोड़ के चले जाना घबरा के। इज अबका इलल फुल्की, और बस्ती से जो निकले तो भागते भागते समुन्द्र तक पहुंचे, क्योंकि कोई प्लानिंग के साथ तो नहीं निकले थे ना, क्या मैं इसके बाद यहां जाऊंगा या ये करूंगा। और आगे जाकर चूंकि खुश्की खत्म हो गई, पानी आ गया, तो एक कश्ती खड़ी थी साहिल पे, उस पर सवार हो गए। और जो ही कश्ती आगे चली और वो डोलने लगी तो कश्ती के मालिक ने कहा कि ये कश्ती उसी वक्त तैर सकती है अगर इसमें से एक्स्ट्रा बोझ निकाला जाए। और बाज रिवायत में भी आता है कि उसने कहा कि यहां इस कश्ती में कोई मालिक से भागा हुआ गुलाम है तो उसको फेंकना होगा। बहरहाल इस अबका इलल फुल्किल मशहून, जब वो भाग निकले भरी हुई कश्ती की तरफ, यानी वो पहले ही लदी हुई थी एक्स्ट्रा, किसी और की गुंजाइश नहीं थी, लेकिन चूंकि गजबनाक थे एक तरह से किसी भी कीमत पे उस पर चढ़ना चाहते थे, चढ़ गए उस पर। अब वो चूंकि ओवरलोडेड थी तो आगे जाके वो डूबने लगी। अब फैसला यही हुआ, सबने मिलजुल कर ही किया कि किसी एक शख्स को निकाल दिया जाए ताकि कश्ती जो है अपनी मंजिल पे पहुंच सके। अब कौन निकले, खुद से कौन ऑफर करे। बहरहाल कुर्रा अंदाजी हुई, फसाहमा, तो उसने कुर्रा डलवाया, कुर्रा अंदाजी कराई। सहम कहते हैं तीर को, तो अरबों के यहां कुर्रा अंदाजी तीरों के जरिए होती थी। फसाहमा, तो उसने कुर्रा डाला, फकाना, तो हो गया वो कौन, खुद यूनुस अलैहि सलाम, मिनल मुदहदीन, हार जाने वालों में से, हराए जाने वालों में से, यानी उस कुर्रे में हार गए, यानी कुर्रा उन्हीं के नाम पे निकल आया, उन्हीं के खिलाफ बात गई। मुदहदीन का लफ्ज है ये दहद से है, दाल हा दौद, और दहदा का माना होता है फिसलना, और इदहाज होता है फिसलाना, बाबिफाल है, मुतादी के मानों में आ रहा है, यानी फिसलाए जाने वालों में से, मफूल है मुदहद, कुर्रे में हारने वालों में से। रिवायात में यह भी आता है कि एक दफा कुर्रा डाला गया तो इनके नाम निकला। अब लोगों ने कहा नहीं, ये तो बहुत नेक इंसान है और बहुत इबादत गुजार और इतना भला मानस, तो इसको नहीं फेंकना चाहिए। अब दोबारा कुर्रा डाला गया, कुर्रा फिर उन्हीं के नाम, फिर लोगों का दिल ना माने कि इनको फेंके, क्योंकि बहरहाल पैगम्बरों की अपनी एक शख्सियत होती, उनकी नेकी के जो आसार हैं उनके चेहरे पर, उनके चाल चलन में, उनकी डील डोल में, हर तरफ वो नजर आते हैं, यानी एक महबूब शख्सियत होते हैं। तो बहरहाल वो फिर उन्हीं के नाम निकला, तो अब फिर लोगों ने कहा नहीं फिर कर लेते हैं, दोबारा करते हैं। अब क्या हुआ, फिर कुर्रा डाला गया, फिर उन्हीं के नाम निकला। तो अब यह है कि इसके सिवा कोई चारा नहीं था कि उनको फेंका जाए। बहरहाल वो तैयार हो गए। अब क्या हुआ, जो ही उन्हें नीचे फेंका गया तो एक मछली आ गई। फल्तका महुल हूत, निगल लिया उसको मछली ने। इल्तकमा लुकमा से, एक दफा मुंह में डाली जाने वाली गिजा की मकदार लुकमा कहलाती। तो इल्तकमा यानी एक ही लुकमे में निगल लिया। अल्हूत मछली ने, जारे कोई छोटी मोटी मामूली मछली नहीं थी, या वेल होगी या शार्क होगी, बड़ी मछली, और इसी वजह से इनको साहिबुल हूत भी कहा जाता है। वहुआ मुलीम, और वो मुलामत करने वाले थे, यानी अपने आप को, उनको समझ आ गई थी कि मेरे साथ क्यों हो रहा है, कसूर मेरा अपना ही है। यानी अब एक दफा कुर्रा आपके नाम पड़े दूसरी तीसरी, तो आपको खुद ही समझ आ जाएगी गड़बड़ है। उस वक्त तक गुस्सा तो ठंडा हो गया होगा, वाज़ ऐसा था ना, इंसान गुस्से में एक चीज कर जाता है, फिर उसके बाद ऐसा से जब गुस्सा उतरता है फिर समझ आने लगती
फिर इंसान कोसना शुरू करता है अपने आप को कि मैं ऐसा ना करता। तो मुलीम जो है मुलामत करने वाले। फलौला, फिर अगर ना होती, अन्नहु बेशक वो, फिर अगर ना होती ये बात कि बेशक वो, काना होते, मिनल मुसब्बिहीन, तस्बीह करने वालों में से, यानी अगर वो अल्लाह की तस्बीह ना करते, तस्बीह ना पढ़ते, ललबिसा फी बतनिही इला यौम युबाथून, अलबत्ता ठहरे रहते उसी के पेट में कयामत के दिन तक, उस दिन तक जब वो सब उठाए जाएंगे। यूनुस अलैहिस्सलाम जो ही मछली के पेट में गए, और आपको मालूम है कि मछली पानी के अंदर चली गई तो अंधेरों पर अंधेरे हो गए, और जगह भी वो कैसी थी, ज़ाहिर स्टमक था, और स्टमक के अंदर हजम करने के लिए एंजाइम्स होते हैं, और फिर मछली चूंकि चबा के नहीं डालती अंदर, सिर्फ निगलती है, तो वो तमाम जानवर जो फूड को सिर्फ निगल लेते हैं, चबाते नहीं। कुछ जानवर तो ना जो खूब चबा के अंदर डालते, और कुछ ऐसे हैं जो सिर्फ साबित की साबित अंदर उतार देते। तो उनके जो स्टमक में एंजाइम्स होते हैं हजम करने वाले, डाइजेस्ट करने वाले, वो ज्यादा स्ट्रांग होते हैं। और आपको मालूम है कि जिस किस्म की कोई जानवर फूड खाता है, उसी किस्म के उसके डाइजेस्टिव सिस्टम में सपोर्टिव चीजें होती हैं कि जो फौरी तौर पर मदद करें। तो हुआ ये कि जो ही उसने खाया मछली ने, तो वो जो एसिड्स थे वो उनके जिस्म को गलाने लगे और उनकी स्किन उतर गई। अब वो क्या कैफियत होगी, क्या हालत होगी, अंधेरा जहां कुछ दिखाई ना दे, सांस ना आए, और जिस्म की हालत ये कि वो घुलता जाए। तो उन्होंने अपने रब को पुकारा, फनादा फिज़्ज़ुलुमाति अल्ला इलाहा इल्ला अंता सुभानक इन्नी कुंतु मिनज़्ज़ालिमीन, फौरन तस्बीह शुरू कर दी। यह गम का इलाज, तस्बीह, अल्लाह की पाकी बयान करना कि अल्लाह कसूर मेरा है, ऐब मुझ में है, तुझ में नहीं, तू पाक है, तू बुलंद है। और आपको मालूम है कि अल्लाह ताला वैसे तो सबकी सुनता है, लेकिन उन लोगों की ज्यादा सुनता है जो खुशहाली में भी अल्लाह को पुकारते हैं। यानी जो लोग अच्छे हाल में अल्लाह को पुकारते हैं, जैसे वो तिर्मिजी की रिवायत में आता है ना, तारफ इल्लाह फिर रखा यारिफ कफी शिद्दा, खुशहाली में अल्लाह को पहचानो, यानी उससे ताल्लुक कायम रखो, तो शिद्दत में वो तुझे पहचानेगा। आपको मालूम है ना कि जो लोग रोज अल्लाह का जिक्र करते हैं, तस्बीह करते हैं, इबादत करते हैं, तो फरिश्ते भी उनसे मानूस हो जाते हैं। लेकिन जो शख्स कभी कभार करता है तो फरिश्ते क्या कहते हैं, ये कोई नई सी आवाज सुनी है। और ये भी आपको मालूम है कि जहां पर तस्बीह होती है वहां फरिश्ते हाजिर हो जाते हैं, जहां अल्लाह का जिक्र होता है, चाहे आप तन्हा करें या आप फिर सबके साथ मिलकर करें। और खासतौर पर जैसे कायनात में हर तरफ फरिश्ते घूमते फिरते रहते हैं ना, और जब वो देखते हैं कि कोई अल्लाह का जिक्र कर रहा है, तस्बीह कर रहा है, तो फौरन उनके अंदर हलचल हो जाती है। और वो क्या करते हैं, उनका काम भी यही है कि वो ऐसे लोगों को तलाश करें, तो वो सब चीज छोड़कर पहुंच जाते हैं वहां। और जब कोई तस्बीह करता है बंदा, तो फरिश्ते उस तस्बीह को उठा के ले जाते हैं। इलैही यसअदु अल-कलिमु अत-तय्यिब, पाकीजा कलिमात उसकी तरफ उठते हैं। और कौन उठा के ले जाते, कलमे खुद तो नहीं उठते ना, खुद फरिश्ते उठा ले जाते हैं। जैसे वो एक आता है कि अल्लाह की हम्द बयान की किसी शख्स ने, हमदन कसीरन तय्यबन मुबारकन फी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही की जमात में जब आप नमाज पढ़ा रहे थे, तो आपने सलाम फेर के पूछा कि किसने ये कलिमात अदा किए, क्योंकि मैंने 30 से जायद फरिश्तों को इसकी तरफ लपकते हुए देखा कि वो इसको एक से एक आगे बढ़कर उठाने के लिए तैयार थे कि वो इस इतने पाकीजा कलिमे को अल्लाह के पास जाके पेश करें कि तेरे इस बंदे ने तेरी इस तरह पाकी बयान की है, इस तरह तेरी तारीफ बयान की। तो वो उस अंधेरे में अपने रब के सामने अपनी आजजी का इजहार कर रहे हैं, अपनी बात का इतराफ कर रहे हैं, और अल्लाह ताला उनकी पुकार फौरन सुन लेता है। और वो क्या कहते हैं, ला इलाहा इल्ला अंता सुभानक इन्नी कुंतु मिनज़्ज़ालिमीन। और अगर वो ये ना पढ़ते तो मछली के पेट में ही रहते। लबिसा का क्या माना था, जम के रहना, लाबिसीन फीहा अहकाबा, सूरत नबा में आता है, यानी हमेशा क्याम के लिए। तो लबिसा का क्या माना, किसी जगह जम के ठहर जाना, यानी वो मछली के पेट में ही रहते, मछली उनको हजम कर लेती और वो मछली के जिस्म का हिस्सा बन जाते और वहीं चिपक जाते। ललबिसा फी बत्निही इला यौम युबासून, और क़यामत के दिन फिर जब और उठते तो वो भी उठा लिए जाते, यानी उनकी कब्र भी मछली का पेट ही बन जाती। जिस इंसानी अज्जा आमतौर पर जो मट्टी में दफन किए जाते हैं वो मट्टी का हिस्सा बन जाते हैं, तो इसी तरह अगर कोई किसी जानवर के जिस्म में जाता है तो उसका हिस्सा बन जाता, और फिर वो जानवर मरता और जमीन में जाता है तो अल्टीमेटली वहीं पर ही सब जाते हैं और वहीं से सब उठेंगे।
खा कोई डायरेक्ट वहां जाए या इनडायरेक्टली वहां पहुंचे, फौरी तौर पर जाए या ताखीर से जाए। ललबे सफी बतन ही इलायों में युबासून, इससे ये बात पता चलती है कि तस्बीह करना इंसान को फायदा देता है और दुआएं बलाएं टालती हैं। दुआ हर हाल में फायदा मंद है, चाहे वो फौरन कबूल कर ली जाए या देर से कबूल की जाए। अल्लाह को पुकारने से कभी भी मायूस नहीं होना चाहिए। अब आप देखें अल्लाह ताला खुद फरमाते हैं, अगर वो तस्बीह न करता तो वहीं रहता, तो किस चीज की बिना पर उन्हें वहां से निकाला गया? तस्बीह की वजह से, अल्लाह के जिक्र की वजह से। तो फिर क्या हाल उन लोगों का जो मायूस होकर अल्लाह को पुकारते नहीं, ना नमाज पढ़ते हैं, ना जिक्र करते हैं, ना दुआ करते हैं। वो समझते हैं कि अल्लाह का मुकाबला कर लेंगे, या उनके अपने पास कोई ताकत है, किसी और इंसान के पास ताकत है कि वो उनको उस मुसीबत से या तकलीफ से या गम से निजात दिला सकते हैं? कोई नहीं दिला सकता सिवाय अल्लाह के। तो इंसान अल्लाह से नाराज होकर कहीं का नहीं रहता, खा कुछ भी छोटी तकलीफ हो या बड़ी हो, फौरन अल्लाह को पुकारना चाहिए और इस बात का यकीन रखते हुए कि अल्लाह पुकार सुनता और वो जरूर सुनेगा। फनबदनाहु बिल आराई वहुव सकीम, तो फेंक दिया हमने उसको, ला डाला हमने उसको मैदान में, इस हाल में कि वो बीमार थे, सकीम थे। नबदा का माना होता है डालना, यानी मछली ने उनको डिलीवर कर दिया। कहा? बिल आराई, मैदान में। अरा छोटे सहरा को कहते हैं, नंगे होने के लिए भी लफ्ज इस्तेमाल होता है, उड़िया होना भी इसी से है। ऐसी जमीन के लिए आता है जो चटियल मैदान हो, जिसमें न घास हो न दरख्त हो, खुली जगह, कोई ओट नहीं, कोई साया नहीं, बिल्कुल खाली मैदान, चटियल मैदान, बिल्कुल प्लेन। ये जो प्लेन होते हैं ना, इनको प्लेन इसीलिए कहते हैं कि कुछ नहीं उस पर। फनबदनाहु बिल आराई, तो हमने उसको ला डाला मैदान में, वहुवा सकीम, और वो बीमार थे। आपने देखा होगा कि एक नॉर्मल बच्चा भी जो पैदा होता है तो डिलीवरी के फौरन बाद उसका हाल क्या होता है? निढाल, दुखा हुआ जैसे, सकीम। तो कहां ये कि ये तो मछली के पेट से निकल रहे थे, मां के पेट से नहीं। तो मछली ने जब उनको डिलीवर किया तो उनका सारे जिस्म की जो स्किन थी वो पील हो चुकी थी उन एसिड्स की वजह से। तो अल्लाह ताला ने अब उनके लिए उस सहरा में, जहां ना बंदा ना बंदे की जात, ना कोई दरख्त, ना परिंद ना चिरिंद, कुछ भी नहीं था, साय का इंतजाम भी किया, खाने का इंतजाम भी किया और एक तरह से उन्हें प्रोटेक्ट किया। वह अम्बत ना अलई ही शजरतन, उगा दिया हमने उस पर, शजरतन एक दरख्त, मी यकतीन, यकतीन का। यकतीन कहते हैं उस दरख्त को जिसका तना ना हो, स्टेम ना हो। जैसे बेलदार पौधे होते हैं ना, जैसे कद्दू वगैरह, जो जमीन पर फैलता जाए और अमूमन सर्दियों में बाकी ना रहे। बाज ने भी कहा कि केले का दरख्त था, लेकिन इसकी कोई दलील नहीं मिलती, क्योंकि केला बेल नहीं होता, अगर जो उसका स्टेम उतना मजबूत नहीं भी होता। तो यकतीन जो है, यानी एक बेल उगा दी, और अगर आपने कभी बेल जमीन पर फैली हुई देखी हो तो आपने देखा होगा कि जमीन नजर नहीं आती, वो पूरी तरह छुपा लेती। तो अल्लाह ने एक ऐसा पौधा उनके ऊपर उगाया कि जिसने उनको ढांप भी लिया और उसके अंदर उनकी गिजा भी थी और उनका इलाज भी था, और उसके बाद वो सेहतयाब हुए। وَأَرْسَلْنَاهُ إِلَى مِئَةِ أَلْفٍ أَوْ يَزِيدُونَ, और भेजा हमने उसको, यानी इसके बाद, इस वाकये के बाद, कहां? वापस उनकी कौम में। किन की तरफ? इला मिअति अल्फिन, 100,000 की तरफ, यानी लाख लोगों की बस्ती थी तकरीबन। अव यजीदून, या इस पे कुछ ज्यादा, लाख से कुछ ऊपर। अब क्या अल्लाह ताला को नहीं पता था कि कितने ऊपर थे? तो बात यह कि अल्लाह ताला के अंदाज नहीं कि 1,04,503 मसलन। क्या कहा? इला में अत अल्फिन और यजीदून, उस जबान में बात की जिसमें हम ज्यादा बेहतर समझ सकते हैं। लाख के करीब लोग थे, लाख होंगे, लाख से कुछ ऊपर होंगे। अल्लाह को तो सब पता, एक एक को गिन गिन के रखा हुआ उसने, लेकिन हमारे लिए इतना जानना ही काफी है। फआमनु, तो वो ईमान ले आए। कहा यह जाता कि जब यूनुस अलैहिस्सलाम कबल अज वक्त चले गए तो कौम से अजाब टाल दिया गया और वो तौबा इस्तगफार करने लगे। उधर यूनुस अलैहिस्सलाम करे तो उधर ये कर रहे। आमतौर पर ऐसा होता ना कि दो लोग आपस में लंबे अरसे तक झगड़ते रहते हैं, फिर एक दूसरे से नाराज होकर चले जाते हैं, फिर क्या होता है?
वो अलग पछता रहा होता है, ये अलग पछता रहा होता है। कई ऐसे केसेस में देखा गया ना, हस्बैंड वाइफ की आपस में नोक झोंक, एक कहता है मैं नहीं रखूंगी, दूसरे मैं रहूंगी नहीं, अच्छा चले जाओ निकल जाओ, निकल गए, वो भी पछताए, फिर तौबा की वापस आए तो फिर कहा कि अब बिल्कुल ठीक है। तो बाज़ औक़ात एक नेमत इंसान के पास होती है तो इंसान को उसकी कदर नहीं होती, जब वो हाथ से चली जाती है तो फिर इंसान को अपनी गलतियां नजर आने लगती हैं, और वो जो नुकसान होता है वो समझ में आने लगता है कि मैंने ये स्टेप उठाने के बाद क्या खोया है और क्या पाया है। तो यहां भी कौम यूनुस को बहुत एहसास हुआ कि हमने अपने नबी को खो दिया है और वो हमसे नाराज होकर चला गया, तो उन्होंने भी तौबा कर ली, वो सब ईमान ले आए। इसी का जिक्र सूरत यूनुस की आयत नंबर 98 में होता है। इलाहीन से क्या मुराद है? जब तक उनकी जिंदगी थी, जब तक उनका वक्त लिखा हुआ था। इसमें हम सब के लिए एक बहुत बड़ा ये सबक है कि कोई भी शख्स, खा वो नबी ही क्यों ना हो, अगर वो कोई ऐसा काम करता है जो अल्लाह की मर्जी के मुताबिक ना हो तो उसकी पूछ हो सकती। पीछे गुजर चुका है ना कि लइन अशरकत लयहबतन अमलुक, और फिर 25 पैगंबरों का जिक्र करके फरमाया कि अगर वो शिर्क करते हैं तो उनके अमल भी जाया कर दिए जाते। तो ये इसकी अमली दलील है। यूनुस अलैहिस्सलाम जो दिन रात अल्लाह को पुकारने वाले, अल्लाह की इबादत करने वाले, लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाने वाले थे, एक गुस्से में आकर जब उन्होंने अपना काम छोड़ा, अपनी जिम्मेदारी छोड़ी, तो फौरन अल्लाह ताला ने दुनिया में ही रोक लिया कि ये नहीं कर सकते, कहां भाग के जाओ। जैसे अक्सर हम जब घबरा जाते हैं ना तो हम क्या कहते हैं, किसी भी काम से जब हम घबरा जाते हैं, किसी भी ड्यूटी से, किसी भी चीज से, दुनिया का काम हो, दीन का काम हो, कुछ भी, तो हम फौरन क्या सोचने लगते हैं, छोड़ देते हैं, पढ़ना छोड़ देते हैं, लिखना छोड़ देते हैं। ठीक है, इंसान छोड़ दे, कहां जाएगा, सोचे ना, हम कहां भागेंगे। बहुत से लोग अल्लाह से नाराज होकर नमाज छोड़ देते हैं, क्या करेंगे, छोड़ दें, मसला हल हो जाएगा छोड़ के, नहीं। किस बात की जिद, किस बात का गुस्सा, अल्लाह से मुकाबला नहीं। यूनुस अलैहिस्सलाम जो अल्लाह के चुने हुए पैगंबर थे, अगर अल्लाह ताला ने उनको नहीं छोड़ा और फिर साथ बता दिया कि अगर वो तस्बीह न करते तो वो भी, हाँ वो पैगंबर थे, वो मछली के पेट में ही रहते और कयामत तक रहते। बाकी सबका क्या, तरकना अलैहि फिल आखिरीन, जिन्होंने आखिरी दम तक कमिटमेंट निभाई उनके लिए तरकना अलैहि फिल आखिरीन तारीफें छोड़ी, और अगर जरा भी कमिटमेंट से आगे पीछे हुए तो सारा पिछला भी किया कराया खत्म, अंजाम बिल्कुल मुख्तलिफ हो सकता है जब तक इंसान लौट ना आए। क्योंकि ये वाकया बाकी पैगम्बरों के मुकाबले में बहुत मुख्तलिफ है और इसमें हमारे लिए बहुत बड़ा सबक है, बहुत कुछ सीखने को है। तो असल चीज यही है कि इंसान हर हाल में सब्र करे, और सब्र का माना इस्तकामत भी है। आपको मालूम है एक मौके पर जब हजरत अबू बकर ने देखा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाल सफेद होते जा रहे हैं, उनको फिक्र लगी, तो आपने फरमाया था कि शैयबतनी हूद व अखवातुहा, मुझे हूद और उस जैसी सूरतों ने, यानी उसकी बहनों ने बूढ़ा कर दिया है। तो आपसे पूछा गया कि उसमें कौन सी ऐसी बात है कि जिसकी वजह से आपके ऊपर इतना प्रेशर है, तो आपने फरमाया ये आयत, फस्तकिम कमा उमिरता वस्तकिम कमा उमिरता, इस्तकामत इख्तियार करो, जम जाओ जैसा कि हुक्म दिए गए हो, इधर उधर नहीं होना। तो इस्तकामत जो है, कोई एक रास्ता इख्तियार करे इंसान, कोई नेकी का काम शुरू करे तो उसमें जो इस्तकामत है, उसमें जो जमना है, डिटर्मिनेशन है, उसको निभाना ये बेहद जरूरी है। हम लोग बाज़ुकत बड़े बड़े दावे कर लेते हैं, बड़ी बड़ी बातें सोचते हैं, लेकिन जरा सी कोई चीज हमारी मर्जी या नफ्स के खिलाफ हो जाती तो हम फौरन इस्तकामत भूल जाते हैं। तो अल्लाह की इताअत में इस्तकामत के कुछ भी हो, कामयाबी इसी रास्ते से, कोई दूसरी चीज है ही नहीं, ये बेहद जरूरी। और आपको मालूम है कि इस्तकामत सबसे मुश्किल तरीन काम है, किसी एक चीज पर जमे रहना और खासतौर पर नेकी पर जमे रहना जबकि उस रास्ते में अंदर और बाहर से मुखालफतें हों, बहुत सी टेम्पटेशंस हों, बहुत से लोगों की बातें हों, मशवरे हों, और बाज़ औक़ात इंसान के सामने बहुत सी ऐसी ऑफर्स हों, ऐसी खुशनुमा चीजें हों कि इंसान फौरन अपना काम छोड़े और उधर लपक जाए। तो हम सबको भी अपने लिए इस्तकामत मांगनी चाहिए कि अल्लाह ताला हमें इस दीन पर इस्तकामत दे। बाज़ लोग होते हैं ना कि वो एकदम दीन की तरफ आ जाते हैं, बहुत कुछ करने लगते हैं और फिर एक दिन थक हार के सारा कुछ छोड़ के बैठ जाते हैं।
तो वो जोश में जज्बात में आके बड़े बड़े काम कर लेना और फिर कुछ भी ना करना, ये कोई अच्छी आदत नहीं है। चाहे थोड़ा हो लेकिन जम के हो, अल्लाह से किए हुए अहद को निभाया जाए। आप देखिए ना कि अगर अल्लाह ने आप ही को चुना था कि आप उसकी किताब पढ़ें, बेशुमार लोग रमजान में आए थे, बेशुमार लोगों ने इरादे किए, ख्वाहिश की, तमन्ना की हम भी कुछ सीखें करें, उनके हालात ने उनको इजाजत नहीं दी। हो सकता है उनकी नीयत बहुत अच्छी हो, लेकिन अल्लाह ने आपके लिए असबाब मुहैया कर दिए ना, असबाब मुहैया कर दिए और आपको यहां ले आया। ये उसका फैसला था, हमारे अंदर कोई खूबी नहीं थी। और अगर उसने हमें चुन लिया है तो हमें इस नेमत की कदर करनी चाहिए और मरते दम तक इसको निभाना चाहिए। ये नहीं कि अल्लाह नेमत दे और हम उठा फेंके इसको, कि नहीं अब हम घबरा गए और अब हमारे हालात अच्छे नहीं और अब हम नहीं, इससे ज्यादा नहीं कर सकते। जब भी हम कोई नेकी का काम शुरू करते हैं तो अमूमन क्या होता है, रुकावटें लाजमन आती, क्योंकि अल्लाह ने चुनना है। मुखलसीन कैसे होंगे, झंझोड़ झंझोड़ के देखेगा, छान पटक के देखेगा इस काबिल हैं भी कि नहीं। और एक के बाद एक स्टेज से पार होते होते जब जाके वो चुना जाएगा। आप देखिए कि जैसे कोई किसी भी फैक्ट्री में कोई प्रोडक्ट बनती है तो फिर उसके बाद उसकी क्वालिटी कंट्रोल की जाती है, उससे वो गुजरती है, क्या क्या चीजें उसकी चेक होती, और अगर छोटी सी भी कहीं कमी बेशी हो तो उसको रिजेक्ट कर दिया जाता है और एक तरफ रख दिया जाता है, और सिर्फ जो परफेक्ट चीज हो उसको सेलेक्ट किया जाता है और उसको फिर डिस्प्ले किया जाता है और फिर उसकी कीमत लगती है, और वो उन सब की कीमत पर भी होती है जो उसके साथ रिजेक्ट हुए। तो अल्लाह के हां किसी को ये ऑनर मिल जाए तो ये मामूली बात नहीं है। और कभी भी छोटी मोटी बात से घबरा कर कोई लफ्ज ऐसा जबान से नहीं निकालना चाहिए कि कहीं ऐसा ना हो कि अल्लाह ताला नाराज हो और इस नेमत को छीन ले, क्योंकि उसको तो परवाह नहीं है, उसको तो जरूरत नहीं है। और दूसरी बात यह कि तौबा करने से अल्लाह ताला बंदे को वापस उसके असल मकाम पर भी ले जाता है, क्योंकि हम सब इंसान है, कमजोर है, कभी ये नहीं कह सकते नहीं मैं तो ऐसी नहीं है, तो यूनुस अलैहिस्सलाम की बात हो रही है, फलां की बात है, मैं तो बहुत कमिटेड हूं अपने कॉज के साथ। नेवर, आप कभी कुछ नहीं कह सकते, मालूम नहीं किस वक्त आपके अंदर क्या घबराहट उठे, क्या कर बैठे। इंसान कमजोर है, कभी भी इंसान से भूल कर कोई ऐसी चीज हो जाए तो फौरन तौबा इस्तिगफार करे, और हत्तल बसा इसके लिए कोशिश करनी चाहिए कि इंसान अपने आप पर कंट्रोल करे, क्योंकि गुस्सा और बेसब्री जो है इससे बड़े बड़े काम खराब हो जाते हैं, जल्दबाजी नहीं। और फिर यह है कि यह बात हमेशा इंसान याद रखे कि अल्लाह के सिवा कोई हस्ती ऐसी नहीं जो इंसान को मुश्किल से निकाल सके, और उससे भागकर कोई दूसरा रास्ता नहीं, और अगर इंसान भागेगा भी तो सिवाय हलाकत के और कुछ भी नहीं सामने। क्योंकि ये तो अल्लाह की सुन्नत है ना कि जब कोई इस रास्ते पर चलेगा तो उसको हिलाया जाएगा, वह जुलजिलू जिलजालन शदीदा, हिलाया तो जाएगा, इसके बगैर तो आगे जा नहीं सकता कोई भी, और हर एक की आजमाइशें फर्क होती हैं। यानी एक तरफ अल्लाह की तस्बीह और दूसरी तरफ गलती का एतराफ। हम लोग बाज़ों का तस्बीह तो कर लेते हैं लेकिन गलती का एतराफ नहीं करते कि मेरा भी कोई कसूर था। और जब इंसान इस काबिल हो जाता है कि अपनी गलतियां ढूंढने लगे और उन्हें मानने लगे और फिर उनकी इसलाह शुरू कर दे और उनकी इसलाह के लिए भी अल्लाह से मदद मांगे तो यकीनन अल्लाह की मदद आती है। एक ये बात भी जिक्र करती जाऊं कि बसा औकात हमारे यहाँ आयते करीमा पढ़ा जाता है और मुश्किलात में, गम में, दुख में, बीमारी में, तकलीफ में पढ़ना चाहिए। अल्लाह ताला ने खुद कुरान पाक में कहा कि वकदालिका नुंजिल मोमिनीन, हमने उनको बचाया, हम बाकी मोमिनों को भी ऐसे ही बचाते हैं, उनको निजात देते हैं, लेकिन इसके साथ ही हमने कई तरह की बिदात को रिवाज दे दिया कि 1.25 लाख होना चाहिए, और फिर खुद पढ़ने के बजाय औरों से पढ़वाना शुरू कर दिया। देखिए इसका तर्जमा क्या है, ला इलाहा इल्ला अंता सुभानका इन्नी कुंतु मिनज़्ज़ालिमीन, और उसके लिए भी हम खुद नहीं कहते, किसी को कहते तुम मेरी जगह कह दो इन्नी कुंतु मिनज़्ज़ालिमीन। यानी कोई सेंस ही नहीं बनती ना कि कोई आपके लिए पढ़े, ये तो वो कलमा जो कोई नहीं आपके लिए पढ़ सकता, ये आपको खुद ही पढ़ना है, और जरूरी नहीं कि 1.25 लाख दफा पढ़े, अगर चंद दफा भी आप पढ़ेंगे और खुशू खुजू से और उसी आजजी से, उसी इखलास से जो यूनुस अलैहि सलाम ने पढ़ा, तो इंशाल्लाह सुना जाएगा। फस्तफ्तिहिम, पस पूछो इनसे, और ये पूछना भी
एक तरह से चैलेंज करना है। अले रब्बिकल बनात, क्या तेरे रब के लिए हैं बेटियां, वलहुमुल बनून और इनके लिए हैं बेटे। अहले मक्का से खिताब, जो फरिश्तों को अल्लाह की बेटियां करार देते और जिनके जिक्र से सूरत का आगाज हुआ, वस्साफात सफा, तो उनके इस गलत ख्याल की तरदीद की जा रही है। इनसे पूछिए, क्या तेरे रब के लिए तो हों बेटियां और इनके लिए हों बेटे। जैसे सूरत नजम में भी फरमाया, अलकुम अज़्ज़कर वलहुल उन्सा तिलका इज़न क़िस्मतुन ज़ीज़ा। और इनका अपना हाल क्या था कि जब इन्हें बेटी की खुशखबरी मिलती तो बहुत नाराज होते। सूरत नहल 58 में आता, वइज़ा बुशिरा अहदुहुम बिल उन्सा ज़ल्ला वजूहुहु मुस्वद्दन वहुवा कज़ीम। तो जिस चीज को ये अपने लिए पसंद नहीं करते, अल्लाह से कैसे मंसूब कर देते। इसका यह मतलब नहीं है कि अल्लाह को अपने लिए बेटे पसंद है, उसको तो न बेटियां चाहिए और न बेटा चाहिए। लेकिन यहां इनकी ज़हनियत को खोला जा रहा है कि एक तो वैसे ही गलती करते हैं और गलती पर गलती ये करते हैं कि जो चीज अपने लिए पसंद नहीं करते उसको अल्लाह से मंसूब कर देते हैं, अंधेरे पर अंधेरा। अम खलकनल मलाइका इनासन, या बनाया हमने मलाइका को औरतें, वहुम शाहिदून और वो देख रहे थे, यानी उन्होंने मलाइका को देखा हुआ है या मलाइका की तखलीक के वक्त ये हाजिर थे और ये देख रहे थे, गवाह थे कि मलाइका में औरतों की खसूसियात पाई जाती हैं। जैसे कि सूरह ज़ुख़रुफ़ आयत 19 में आता है, वजअलुल मलाइकतल लज़ीन हुम इबादुर रहमान इनासा, और उन्होंने बना दिया फरिश्तों को जो कि रहमान के बंदे हैं औरतें। अशहिदु खल्क़हुम, क्या वो हाजिर थे इनकी तखलीक के वक्त। सतुक्तबु शहादतुहुम वयुसअलून, अनकरीब लिख ली जाएगी इनकी गवाही और इनसे पूछा जाएगा, इनका हिसाब होगा, ये कैसी बातें करते हैं। अला खबरदार, इन्नहुम बेशक वो, मिन इफ्किहिम लयकूलून, अपने झूठ की वजह से अलबत्ता कहते हैं, वलदल्लाहु अल्लाह ने जन्म दिया, व इन्नहुम लकाज़िबून, और बेशक वो अलबत्ता झूठे हैं, यकीनी तौर पर झूठे। ये बात कि अल्लाह ने औलाद पैदा की सरासर इफ्क और कज़िब है, झूठ है। अस्तफल बनाति अलल बनीन, क्या उसने चुन लिया बेटियों को बेटों पर। मालकुम कैफा तहकुमून, क्या है तुमको, तुम कैसे फैसले करते हो। यानी अल्लाह ने अपने लिए औलाद मुंतखब की और वो भी बेटियां, ये तुम्हें कैसे पता चला, ये तुमने कैसे डिसाइड कर लिया, तुम्हें ये कैसे यकीन आ गया। सूरत बनी इसराइल में भी आता है, आयत नंबर 40 में, अफा असफाकुम रब्बुकुम बिल बनीना, क्या तुम्हारे रब ने तुम्हें तो बेटों के लिए मुंतखब किया। वत्तखद मिनल मलाइकति इनासा, और उसने खुद मलाइका को औरतें बनाया, यानी अपने लिए मुंतखब किया। इन्नकुम लतकुलूना कौलन अज़ीमा, बेशक तुम ये बहुत बड़ी बात कहते हो, कोई मामूली बात नहीं है, अल्लाह को सख्त नाराज करने वाली है। अफला तज़क्करून, क्या फिर तुम नसीहत नहीं पकड़ते। और इन आयात से ये मफहूम नहीं निकलता है कि अल्लाह को चूंकि बेटियां पसंद नहीं इसलिए अल्लाह ताला नाराजगी का इजहार कर रहे हैं। यहां अल्लाह की निस्बत से बात नहीं हो रही, यहां बात हो रही है मुखातिबीन की निस्बत से, जिनको खिताब किया जा रहा है कि तुम अपने कल्चर और अपने माहौल और अपनी पसंद और नापसंद को सामने रख के देखो कि जो चीज तुम अपने लिए पसंद नहीं करते उसको तुम अल्लाह से मंसूब कर रहे हो। अफला तज़क्करून, अमलकुम सुल्तान मुबीन, या तुम्हारी इस बात के लिए तुम्हारे पास कोई खुली दलील है। सुल्तान दलील को कहते हैं, हुज्जत को कहते हैं, मुबीन खुली वाज़े समझ आने वाली। फ़अतू बिकिताबिकुम, तो लाओ अपनी कोई किताब, दस्तावेज, कोई लिखी हुई चीज। किताब से मुराद यहाँ कोई इल्हामी किताब नहीं बल्कि दस्तावेज के मानों में है। किताब वैसे ही फ़ाल के वजन पर क्या है, बमाना मफूल मकतूब, यानी लिखी हुई चीज। इनकुम तुम सादिकीन, अगर तुम सच्चे हो। क्योंकि आमतौर पर आप देखिए कि किसी भी चीज को साबित करने के लिए दो तरह के दलाल दिए जाते हैं, एक अकली और एक नकली। अकली से मुराद या तो लॉजिक पर बेस्ड हो, यानी अकल से साबित किया जा सके किसी चीज को, या फिर कहीं से कोट किया जाए, किसी किताब से या किसी रेफरेंस बुक से उसको लाया जाए। तो यहां क्या किया जा रहा है, लॉजिक से बात करने के बाद, रीजनिंग के बाद, अब उनको
किताबी रेफरेंस के लिए कहा जा रहा है, चैलेंज किया जा रहा है, लाओ जरा कोई किताब, कहीं अगर ये बात लिखी हुई तो वो दिखाओ हमें। वजअलू बैनहु व बैनल जिन्नति नसबा, और उन्होंने बना लिया उसके दरमियान और जिन्नों के दरमियान रिश्ता, नसब रिश्तेदारी। और जिन्नों से मुराद यहाँ जिन ही हैं, बाज ने लिखा है कि यहाँ फरिश्ते मुराद हैं, फरिश्तों के लिए लफ्ज मलाइका आता है, जिन नहीं आता, जिन जिन्नों ही के लिए, जैसे सूरत अन्नास में आता ना मिनल जिन्नति वन्नास, तो वहां क्या मुराद है, फरिश्ते नहीं, जिन ही मुराद है। इन्होंने अल्लाह और जिन्नों के दरमियान एक रिश्तेदारी कायम कर दी, कैसे, ये कहते थे कि मलाइका अल्लाह की बेटियां हैं, लेकिन बेटियों के लिए जरूरी होती है शादी, तो अल्लाह ने जिन्नों से शादी की और उसके नतीजे में मलाइका पैदा हुए, ठीक है। तो उनके इस बद अकीदे की इस्लाह की जा रही है, और ये सब अपने मन घड़त ख्यालात हैं, शैतान ने जो वसवसे दिल में डाले वो बोलना शुरू कर दिए। वजअलु बैनहु व बैनल जिन्नति नसबा वलकद अलिमतिल जिन्नतु, और अलबत्ता तहकीक जानते हैं जिन क्या, इन्नहुम लमहदरून, के बेशक वो अलबत्ता हाजिर किए जाने वाले, फरिश्तों को तो नहीं ना हाजिर किया जाएगा सजा के लिए। सुभान अल्लाह अम्मा यसिफून, पाक है अल्लाह उससे जो वो वस्फ बयान कर रहे हैं, जो बातें ये कर रहे हैं, जो अपने ही ख्याल से अल्लाह की रिश्तेदारियां घड़ रहे हैं, अल्लाह इन सब चीजों से पाक है, अल्लाह को किसी की जरूरत नहीं। इल्ला इबादल्लाहिल मुखलसीन, मगर अल्लाह के बंदे चुने हुए, वो ऐसी बातों में नहीं आते, ना ऐसे अकायद रखते हैं, ना ऐसी चीजें सोचते हैं। फइन्नकुम, पस बेशक तुम, वमा ताबुदूना, और जिनकी तुम इबादत करते हो, यहां मा जो है मौसूला है या मसदरिया है, माँ के 10 माने होते हैं। इस बात को सुनकर आपके 2 रिएक्शन हो सकते हैं, या तो परेशानी का और या खुशी का। मुझे तो ऐसे इल्म से बेपनाह खुशी होती है, क्यों, इसलिए कि जब ऐसी बातें मुझे पता चलती हैं तो मेरे लिए कुरान को समझने और सीखने के नए बाब खुलते हैं, नए नए माने सामने आते हैं। और अगर इम्तिहान देना हो और उसमें पूछना हो तो फिर परेशानी होती है। तो चीजों को महदूद मकसद के लिए ना सीखा करें, और ना ही महदूद फायदों के लिए उनके ऊपर खौफ और परेशानी और गम का शिकार है। तो माँ में शर्त का माना भी होता है, माँ में नफी का माना भी होता है, माँ में मौसूला का माना भी होता है, माँ मस्दर के मानों में भी आता है, ताज्जुब के माने में भी आता है, माँ जायदा भी होता है। इतने माने तो आप सबको पता ही है, अक्सर मैं कराती नहीं हूं ये सब, वो माँ का कहीं मतलब क्या आ रहा है, कहीं नहीं आ रहा है, है? तो अब ये देखिए ना, ये पता है ना आपको सब, क्या क्या माने आपको पता चले, क्या नहीं, जो कल भी आपने पढ़ा, वमा तामलूना, जायदा भी आपने पढ़ लिया है। तो इसी तरह बाजू का ताज्जुब का माना था, माँ अहसना, कितना अच्छा है, माँ अकबरा, कितना बड़ा है। तो अगर सिर्फ इतनी बात पता हो कि ये सब होता है, इट इज देयर, तो तर्जुमा करते हुए घबराहट नहीं फिर होती और ना ही परेशानी होती, फिर इंसान को फौरन गिरा खुल जाती कि हाँ ये तो दिस इज देयर, ऐसा होता है। फइन्नकुम वमा ताबुदूना, बस बेशक तुम, अगर आप क्या करें, इसका तर्जुमा नहीं करें होता तर्जुमा, माँ माँ का माना नहीं करें, यहां नहीं होता, क्या करें, जायद नहीं है, अल्लाह जी के मानों में आ रहा है यहाँ, वो जो या जिन की, माँ मौसूला है, इसम मौसूल का क्या माना होता है, अल्लाह जी ना, मिलाने के लिए। माँ अंतुम, अब यहां क्या है, माँ नाफिया है, नहीं के मानों में। माँ अंतुम अलैहि बिफातिनीना, नहीं तुम उस पर यानी अल्लाह पर, बिफातिनीना बहकाने वाले, फितने में डालने वाले, गुमराह करने वाले, यानी अल्लाह के चुने हुए बंदों को तुम अल्लाह से नहीं फेर सकते, ये माना, न तुम और न तुम्हारे माबूद, यानी अल्लाह के चुने हुए बंदे ना तुम्हारे प्रोपेगंडे में आएंगे, ना तुम्हारे ख्यालात से मुतासिर होंगे, और ना तुम्हारे माबूद उनको मुतासिर कर सकते हैं, ये तुम्हारे हाथों के घड़े हुए खूबसूरत बुत उनके ऊपर कोई असर नहीं रखते कि वो उन्हें देख के तो मचल जाए और कहे हम भी ना इनको खुदा बना ले।
ये मुखलसीन, वरना तो बनी इसराइल ने क्या किया था, मूसा अलैहिस्सलाम उनको छोड़कर गए तो पीछे से या कौम इन्नमा फुतिनतुम, फुतिनतुम थे ना, फितने में पड़ गए थे ना। किस फितने में? शिर्क के। किसको देखकर? वो एक कौम को देखकर, वो बुतों की पूजा कर रही थी, कहा हमें भी ऐसा ही इलाह मिल जाए तो कितना अच्छा है। मूसा अलैहिस्सलाम ने तो उनको चुप कराया, गए मूसा अलैहिस्सलाम, पीछे सामरी उठ के तो उनको बना के देने लग गए। पहले तो उन्होंने मूसा अलैहिस्सलाम से कहा था ना कि हमें भी ऐसा खुदा चाहिए, और फिर उसके बाद मूसा अलैहिस्सलाम जब गए तो उन्होंने पीछे से, यानी जो कच्चे ज़हन के लोग होते हैं ना, वो हर अकीदे, हर बात, हर आइडियोलॉजी, हर ख्याल से मुतासर हो जाते हैं, अकल से नहीं काम लेते, एनालाइज नहीं कर सकते। तो इंसान जब भी कोई वो बात सुने तो उसको जरूर एनालाइज करे कि इसकी हकीकत क्या है। अब देखे ना, इस पूरी सूरत का जो मजमून है वो क्या, अल्लाह की इताअत। अल्लाह की इताअत कौन कर सकते हैं? मोमिन, मुखलिस, मोहसिन बंदे। मुखलिस कौन होता है? जो आजमाइशों में से निकल आए, पार हो जाए। अब आजमाइशें, एक तो तकलीफ दे चीजें होती हैं, दूसरी आजमाइशें क्या होती हैं? फितने में डालने वाली चीजें, या नहीं? बहुत सी आसानियां देके लोग बहक जाते हैं, कोई खूबसूरत मंजर देख के, यानी बहुत सी चीजें इंसान के लिए बछड़ा बन जाती है ना। जैसे असहाबे काफ ने अपना ईमान बचाया तो वो भी मुखलिस लोग थे, वो भी चुने हुए थे। तो ये दुनिया क्या है? इम्तिहान की जगह, और इसमें सब आजमाए जा रहे हैं, तंगी तकलीफ से भी और हमारे नफ्स की पसंदीदा चीजों से भी। अब ये दो तरह के प्रेशर्स में है इंसान। अब इन दोनों से बच बच के निकलते निकलते जो बच गया वो चुन लिया गया, वो पिक कर लिया गया, और फिर वो अल्लाह के करीब हो गया। और जो इधर या उधर लुढ़क गया, इस्तेकामत छोड़ बैठा, हो गया। तो यहां यही तो कहा जा रहा है कि तुम और तुम्हारे माबूद अल्लाह के मुखलिस बंदों को फितने में नहीं डाल सकते, वो नहीं मुतासर होते इन झूठी चकाचौंध से, इन जाहिरी नजर आने वाली चमकदार चीजों से। और बहुत से लोगों के लिए यही माल, यही दौलत, यही औलाद, ये सब कुछ फितना बन जाती। अब देखिए, अच्छे भलों को मैंने देखा है अल्लाह के रस्ते पे होते हैं, इधर दुनिया की कोई चीज मिली, इधर भूल गए सब कुछ। खासतौर पर लड़कियों के लिए, जो शादी होती है कुछ चीजें मिल जाती हैं, थोड़े बहुत जेवर मिल जाते हैं, कोई कपड़े नए मिल जाते हैं, शौहर मिल जाता है, नया घर मिल जाता है, वो भूले सब, दीन दुनिया हर चीज गई। माँ बाप भी भूले, दीन भी भूला, दीन की खिदमत भी भूली, सब भूल गए। होना तो क्या चाहिए था? उसका शुक्राना अदा होता और अल्लाह ना भूलता। कहीं तो इंसान आजमाया जाता ना, यूनुस अलैहिस्सलाम की तरह तो मछली के पेट में बंद हो जाता है, और कहीं आजमाया जाता है दुनिया की चकाचौंध से, दुनिया की नेमतों से। तो जिस तरह वहां बंदा अल्लाह को याद करता है ना दुख में, वैसे ही मुखलस किस में याद करता है? दुनिया की राहतों में। और अभी जो हदीस मैंने तिर्मिजी की सुनाई है कि तुम अल्लाह को याद रखो कहां? खुशहाली में। तो अल्लाह तुमको याद रखेगा बदहाली में, तकलीफ में। दुनिया की कोई बड़ी से बड़ी दिल लुभाने वाली चीज, खूबसूरत से खूबसूरत चीज, कीमती से कीमती चीज, महबूब से महबूब तरीन चीज इस लायक नहीं कि उसकी खातिर अल्लाह को इंसान भूल जाए या उसके दीन को छोड़ बैठे। यही मुसीबत, यही फितना है। तो मुखलस कौन होते हैं? कौन होते हैं मुखलस? इल्ला इबादल्लाहिल मुखलसीन फइन्नकुम वमा ताबुदून मा अंतुम अलैहि बिफातिनीन। उससे तुम, यानी अल्लाह से फेर कर उनको किसी और चीज में नहीं ला सकते। वो जम गए, आमंतु बिल्लाही सुम्मस्तकिम। एक शख्स ने कहा ना कि आप मुझे कोई नसीहत कीजिए, तो आपने फरमाया कुल आमंतु बिल्लाही सुम्मस्तकिम, कहो मैं अल्लाह पे ईमान लाया, और फिर उसके बाद जम जाओ उस पर कि बस दुनिया इधर से उधर हो जाए, अल्लाह ही मेरे लिए सबसे अहम है। इल्ला मन हुवा सालिल जहीम, क्योंकि अल्लाह की रस्सी छोड़ने का नतीजा क्या है? अल्लाह को भूलने का नतीजा क्या है? वो खाइयों में गिरता है इंसान जाके। इल्ला मन हुवा सालिल जहीम, मगर वो जो दाखिल होने वाला है, सलियुन इसका मादा ना, आग में जलना। यसलूनहा का आम तौर पर तर्जमा मुहावरे में क्या किया जाता है? दाखिल होंगे, वरना माना जलने का ही होता है। जलने वाला है जहन्नम में। वमा मिन्ना इल्ला लहू मकामुम मालूम, और नहीं हम में से मगर उसके लिए है मकाम मालूम। वलिकुल्लिन दरजातुन मिम्मा अमिलू, हर एक का मकाम मालूम है,
हर एक का अपना मकाम है, कहाँ? अल्लाह की निगाह में, फरिश्तों का भी, जिन्नों का भी, इंसानों का भी, शैतानों का भी। क्या समझ आई? वमा मिन्ना इल्ला लहू मकामुम मालूम, जैसे अमाल होंगे, जैसे काम होंगे, वैसा ही मकाम होगा। मकाम जैसे रिज्क मालूम की बात हुई ना पीछे, उनके लिए रिज्क मालूम है, और यहाँ क्या है? मकाम मालूम है। और यहाँ बेसिकली फरिश्तों का कौल है ये, क्योंकि फरिश्ते जो हैं उनका मकाम मुख्तलिफ है। क्योंकि पीछे आप देखें ना, बात कहां से शुरू हो रही, वजालू बैनहु वबैनल जिन्नति नसबा वलकद अलिमतिल जिन्नतु इन्नहुम लमहदरून सुभानल्लाहि अम्मा यसिफून, और फिर इल्ला इबादल्लाहिल मुखलसीन फइन्नकुम वमा ताबुदून, तो फिर उसके बाद वमा मिन्ना इल्ला लहू मकामुम मालूम, और इसकी तस्दीक कहां से होती? अगली आयत से होती। लेकिन सिर्फ फरिश्तों ही के लिए नहीं इस आयत को रखा जा सकता, हर एक का मकाम अपना अपना है। वो इन्ना लनहनु साफून, और बेशक हम अलबत्ता साफ बनाने वाले हैं। फिर दोबारा दोहराया गया, तो इससे पता चलता है कि साफ बनाना भी एक इबादत है। हजरत जाबिर बिन समुरा कहते हैं, خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن في المسجد, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे पास तशरीफ लाए और हम मस्जिद में थे। فقال, तो फरमाया, अला تصفون, क्या तुम सफ न बनाओगे, كما تصف الملائكة, जैसे मलाइका सफे बनाते हैं, عند ربها, अपने रब के पास, क्योंकि मस्जिद में भी इंसान अपने रब के लिए खड़ा होता है ना इबादत में। फकुलना या रसूल अल्लाह कैफ तसफुल मलाइका, हमने पूछा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मलाइका किस तरह सफे बनाते हैं? इंद रब्बिहा, अपने रब के हां। قال يتمون الصفوف الاول, पहले वो पहली सफे पूरी करते हैं। ويتراصون في الصفوف, और वो अपनी सफे इस तरह जोड़ते हैं जैसे कअन्नहुम बुनियान मरसूस, सीसा पिलाई हुई दीवार की तरह उनकी सफ होती और करीब करीब उनकी सफें होती, यानी शदीद किस्म का डिसिप्लिन। व इन्ना लनहनु साफून व इन्ना लनहनु मुसब्बिहून, और बेशक हम अलबत्ता तस्बीह करने वाले। इसमें आप देखिए कि इबादल्लाह अल मुखलसीन के साथ साथ तस्बीह का लफ्ज भी बारहा आ रहा है। तो ये जो तस्बीह है ये बंदे को अल्लाह के करीब करती है, गम का इलाज भी है और अल्लाह के यहां बुलंद होने का भी, यानी बुलंद दर्जात के लिए। अब देखिए कि आप कोई काम करते रहे सुभान अल्लाह पढ़ते रहे, क्या मुश्किल है? एक दफा सुभान अल्लाह कहेंगे दरख्त लग जाएगा। वह इन्ना लनहनु साफून व इन्ना लनहनु मुसब्बिहून व इन कानु लयकूलूना, और बेशक अलबत्ता वो कहते थे, यानी अहले मक्का कहा करते थे, लो अन्ना इंदना विक्रम मिनल अव्वलीन, अगर बेशक हमारे पास जिक्र होता पहलों में से, यानी पिछली उम्मतों में से जो उनको दिया गया कुछ हमें भी दे दिया जाता, क्या कोई किताब, जिक्र किताब के लिए, लकुन्ना इबादल्लाहिल मुखलसीन, तो हम जरूर होते अल्लाह के मुखलस बंदे, चुने हुए, हम भी चुन लिए जाते। और ये आमतौर पर वो उस वक्त कहते जब वो अहले किताब और पहली उम्मतों की खराबियों का हाल पढ़ते, तो कहते अगर हमारे पास नबी आता और हमारे पास किताब आती तो हम तो इन सब से आगे निकल जाते। ये कैसे लोग हैं? ये बहुत आसान होता है ना दूसरों पे तबसरा करना कि ये कैसे लोग हैं, ये इतना कुछ पढ़ते हैं, इनको फिर भी समझ नहीं आती, अगर हम इतना पढ़ते तो पता नहीं क्या बन जाते। लकुन्ना इबादल्लाहिल मुखलसीन फकफरू बिही, बस उन्होंने इनकार कर दिया इसका, किसका? कुरान का, जब वो इनके पास आ गया। फसौफ़ यालमून, पसन करीब वो जान लेंगे क्या इस इनकार का अंजाम। वलकद सबकत कलिमतुना लिइबादिनल मुरसलीन, और अलबत्ता तहकीक गुजर चुकी हमारी बात, हमारा वादा, लिइबादिनल मुरसलीन, हमारे भेजे हुए बंदों के साथ, यानी रसूलों से हमने जो वादा किया वो हो चुका। क्या वादा?
इन्नहुम लहुमुल मंसूरून, बेशक वो अलबत्ता वो मदद दिए जाने वाले हैं। पैगंबरों से हमने जो वादा किया वो पूरा होकर रहेगा कि उनकी मदद जरूर की जाएगी। वह इन जुंदना लहुमुल गालिबून, और बेशक हमारा लश्कर हमारी फौज अलबत्ता वही गालिब आने वाली है, कामयाब होकर रहेंगे। आपको तसल्ली दी जा रही है कि इस वक्ती मुखालफत से आप न घबराएं। अल्लाह ने गुजरे हुए पैगंबरों के साथ भी ये वादा किया था कि उनकी मदद होगी और हमारा ही लश्कर गालिब रहेगा, तो आपके साथ भी यही वादा है। फतवल्ला अनहुम, तो एराज बरतिए इनसे, मुंह फेर लीजिए इनसे। हत्ता हीन, एक वक्त तक, यानी इनके मुखालफत को बहुत संजीदगी से ना लीजिए, एराज बरतिए। वह अब सिर हम, और इनको देखते रहिए, यानी इंतजार कीजिए। अब सिर, देखो, हम इनको, यानी इंतजार करो। फसाऊ फयुब सिरोन, फसन करीब वो भी देखेंगे अपना अंजाम। अफब आजाबिना यस्ताजिलून, क्योंकि जब ये बातें आप उन लोगों को सुनाते तो वो कहते, अच्छा अगर वाकई तुम सच कह रहे हो तो फिर हम पे अजाब क्यों नहीं आ जाता, अभी तक हमारी पकड़ क्यों नहीं हुई। वयस्ताजिलूनक बिस्सय्यति क़ब्ल अल-हसनति वक़द ख़लत मिन क़ब्लिहिम अल-मथलात, हालांकि पिछले पैगम्बरों की कौमों के वाकयात मौजूद हैं कि पकड़ हुई उनकी, तो कहा जा रहा है कि इन्हें किस बात की जल्दी है, क्यों फौरन अंजाम सामने चाहते हैं। फ़इज़ा नज़ल बिसाहतिहिम, फिर जब वो उतरेगा इनके सहन में, साहा कहते हैं सहन को, मैदान को, खुली जगह को, जब इनके घर के सहन में वो अजाब उतरेगा, मुसीबत आएगी। और साहा सिर्फ घर के सहन को नहीं कहते, पार्क को भी कहते हैं, खुली जगहों को भी कहते हैं, मिल बैठने की जगह। फसा आ, तो बहुत बुरी होगी, सबाहुल मुंजरीन, सुबह डराए जाने वालों की, जिनको खबरदार किया जा रहा है, फिर उनकी वो सुबह, वो दिन उनके लिए बहुत ही बुरा होगा, कहीं भाग ना सकेंगे। वह तवल्ला अनहुम, और आप एराज बरतिए इनसे। हत्ता हीन, एक वक्त तक, कौन सा वक्त, यौम बद्र का या यौम फतेह मक्का का या फिर आखिरत का। वह अबसिर फसौफ़ युबसिरून, देखते रहिए वो भी देखेंगे, इंतजार कीजिए सब सामने आ जाएगा। सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून, पाक है तेरा रब जो इज्जत वाला रब है, सारी इज्जत का मालिक। अम्मा यसिफून, उन सब बातों से जो वो बयान करते हैं कि अल्लाह ने बेटा बना लिया या बेटियां बना ली या जिन्नों से रिश्तेदारी कायम कर ली या इसी तरह की और लगवियात, अल्लाह इन सब चीजों से पाक है। वसलामुन अलल मुरसलीन, और सलाम है सारे रसूलों पर। वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, और सब तारीफ अल्लाह के लिए है जो रब है सारे जहानों का। जैसे पांच सूरतें अल्हम्दुलिल्लाह से शुरू होती हैं, इस तरह ये सूरत अल्हम्दुलिल्लाह से इख्तिताम पजीर हो रही है। सूरत नमल 59 में भी आता है, قُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ وَسَلَامٌ عَلَىٰ عِبَادِهِ الَّذِينَ اصْطَفَىٰ, कह दीजिए सब तारीफ अल्लाह के लिए और सलाम उसके उन बंदों पर जिन्हें उसने चुन लिया। और फिर न सिर्फ ये कि दुनिया में बल्कि आखिरत में भी उन पर सलाम होगा, और वहां भी उनकी पुकार क्या होगी, अल्हम्दुलिल्लाह। सूरत यूनुस 10 में आता है, दावाहुम फीहा सुबहानकल्लाहुम्मा वतहियतुहुम फीहा सलाम व आखिरु दावाहुम अनिल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मजलिस के इख्तिताम की दुआओं में से भी ये दुआ है, क्या, सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तो इससे ये भी पता चलता है कि आप पर सलाम के साथ साथ बाकी पैगंबरों पर भी सलाम भेजना चाहिए। सूरत अल-अहज़ाब में तो आप पर सलाम भेजने की बात है ना, लेकिन यहां पर तमाम पैगंबरों को भी उस सलाम में शामिल किया गया। इब्ने अबी हातिम की एक रिवायत है कि जो शख्स ये चाहे
कि भरपूर पैमाने से नाप कर अजर पाए तो वो जिस मजलिस में हो वहां से उठते हुए ये तीनों आयात पढ़ लिया करे। सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तिलावत सुनी। إنهما من عبادنا المؤمنين وإن إلياس لمن المرسلين إذ قال لقومه ألا تتقون أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين الله ربكم ورب آبائكم الأولين فكذبوه فإنهم لمحضرون إلا عباد الله المخلصين وتركنا عليه في الآخرين سلام على إلياسين إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين وإن لوطا لمن المرسلين إذ نجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين ثم دمرنا الآخرين وإنكم لتمرون عليهم مصبحين وبالليل أفلا تعقلون وإن يونس لمن المرسلين إذ أبق إلى الفلك المشحون فساهم فكان من المدحضين فالتقمه الحوت وهو مليم فلولا أنه كان من المسبحين فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون فنبذناه بالعراء وهو سقيم وأنبتنا عليه شجرة من يقطين وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون فآمنوا فمتعناهم إلى حين فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون ألا إنهم من إفكهم ليقولون ولد الله وإنهم لكاذبون أصطفى البنات على البنين ما لكم كيف تحكمون أفلا تذكرون أم لكم سلطان مبين فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون سبحان الله عما يصفون إلا عباد الله المخلصين فإنكم وما تعبدون ما أنتم عليه بفاتنين إلا من هو صال الجحيم وما منا إلا له مقام معلوم وإنا لنحن الصافون وإنا لنحن المسبحون وإن كانوا ليقولون لو أن عندنا ذكرا من الأولين لكنا عباد الله المخلصين فكفروا به فسوف يعلمون ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون
وَإِنَّ جُنْدَنَا لَهُمُ الْغَالِبُونَ فَتَوَلَّ عَنْهُمْ حَتَّى حِينٍ وَأَبْصِرْهُمْ فَسَوْفَ يُبْصِرُونَ أَفَبِعَذَابِنَا يَسْتَعْجِلُونَ فَإِذَا نَزَلَ بِسَاحَتِهِمْ فَسَاءَ صَبَاحُ الْمُنذَرِينَ وَتَوَلَّ عَنْهُمْ حَتَّى حِينٍ وَأَبْصِرْ فَسَوْفَ يُبْصِرُونَ سُبْحَانَ رَبِّكَ رَبِّ الْعِزَّةِ عَمَّا يَصِفُونَ وَسَلَامٌ عَلَى الْمُرْسَلِينَ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Quran vocabulary 100% The best application to understand Quran Study with flashcards Word list Learn 25% of Quran vocabulary in 7 days Multiple MCQs to practice and test vocabulary. Single choice. Multiple choice. True false. Bookmark difficult words. Study wrongly answer words. Test your skills. 12 essential grammar lessons at Learn Quranic Grammar. You can select number of word to study from bookmarks. Select number of times wrongly answered words for study. Test your skills with multiple choice, flashcard, true-false, matching words and single choice MCQs. Grammar lessons are available in PDF format. Native Quranic and Urdu fonts. Available at Google Play and Apple App Stores. Download it today to contribute in the Islamic Apps Development Project. Quran Vocabulary 100% in Urdu. Visit smartappsweb.com.